सल्यूट करती हूँ उन लड़कियों को जो मेरी उम्र में आके शादी कर रही हैं। भाई यहाँ तो हमारी मम्मी ज़रा सा कुछ कह देती हैं कि बाप मरे यहाँ दे रहे हैं, बिटिया का नाम पावर हाउस, तो मेरी लालटेन जल जाती है। अब भाई दूसरे की मम्मी बोले तब भी मैं ये छोड़ देती हूँ यार, अपने घर की बात घर में। दूसरे की मम्मी मुझसे बोले, हम क्या है मेरे पापा को ऐसे काहे बोल रही है। अगर मेरे घर थोड़े रिश्तेदार आ जाते हैं, अगर हाफ चड्ढा से मुझे फुल लोवर पहनना पड़ता है तो मेरी नानी मर जाती है। ब्लाउज साड़ी पेटीकोट में इस तो कभी ना होने वाला। अभी मैंने जैसे अचार के डिब्बे को टेक लगा कर रखा हुआ है और अपना आराम से वीडियो बना रहे हैं। बारिश हो रही है, टिंग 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 टिंग, अच्छी अच्छी हवा, ठंडी ठंडी। यही ज़िंदगी मेरी शादी के बाद पकौड़े तलने में चली जाए। उसके बाद जिससे भी शादी हो उसके छोटे भाई बहन मेरे से कह रहे भाभी चाची दीदी पकौड़े तल दो। यहाँ साला हमको लगेगा हम अपने घर में मम्मी से कहते हैं मम्मी पकौड़े बना दो, बना देती हैं आराम से। हम दूसरे के लिए पकौड़े तल रहे हैं, मेरी ज़िंदगी पकौड़े तलने के लिए।